मतलब छोटे छोटे वाटरफॉल है, मतलब जो डैम का पानी है ना, दीवार करके ना छोड़ा है ना, अल्लू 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 आ रहा है ना, तो एकदम मतलब रुक सकते हैं हम लोग नीचे पानी के इंजॉयमेंट के लिए। सो पानी का है ना, मतलब जो लेवल है ना बढ़ जाएगा ना, तो इसके नीचे कोई नहीं रुक सकता। तो अभी फिलहाल तो बैठे हैं सब लोग, ठीक है, अभी पानी का लेवल कम है। अगर पानी का लेवल बढ़ गया ना तो कोई नहीं बैठ पाएगा एक्चुअली। तो अभी है ना, ठीक है, अभी है ना फ्लो है ना लिमिट में। सो एंजॉय कर रहे हैं इसलिए ठीक है, नहीं तो है ना फिर है ना बैठने के लिए ना पॉसिबल ही नहीं था एक्चुअली, डैम के पानी के नीचे है ना पॉसिबल ही नहीं हो जाता। अभी है ना पानी फ्लो है ना थोड़ा कम है, बारिश भी कम है ना, सो दैट्स वाई। ओके गाइस, सो अभी है ना आगे ना डैम भी दिखाता हूँ भाई। आगे का क्लाइमेट देखो क्या फॉगी फॉगी हुआ है, फॉगी फॉगी पूरा फॉगी फॉगी।